मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बाजू में बेल आइकन है उसको भी प्लीज़ प्रेस करें ताकि सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाए। हेलो एंड वेलकम टू आमी क्रेज़ लड़का। मेरा नाम है अमृता और आज मैं मेरे नए ट्राइपॉड का रिव्यू देने जा रही हूँ। सारे फीचर्स बताऊंगी आपको इसके। इसे मैंने लिया है अमेज़ॉन से। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके परचेज कर सकते हो। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब के बाद जो है बेल आइकन है उसको भी प्लीज़ प्रेस करें ताकि सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए ये मुझे बॉक्स के अंदर मिला है, बहुत ही अच्छी बैग मिली है इसके साथ में, डिजिटेक कंपनी का है और इजीली आप एक जगह से दूसरी जगह पे इसे कैरी कर सकते हो। बहुत ही लाइट वेट है, ज़्यादा हैवी नहीं है। तो चलिए इसे खोल के बताती हूँ। ये है डिजिटेक का ट्राइपॉड DTR 550 LW इसका मॉडल नंबर है। ये बहुत ही मजबूत है, क्वालिटी इसका बिल्ड क्वालिटी। और इसका एक्चुअल प्राइस है 2495 का, मुझे मिला है 1499 में, बहुत ही बढ़िया डिस्काउंट अगेन और मिला है इसके साथ में मुझे। तो इसका हाइट मैं आपको बता देती हूँ। इसकी हाइट है 5.57 फीट, मुझसे भी बड़ी है। और इसका जब ये मोड़ते हैं, इसको फोल्ड करते तो देखिए कितना छोटा सा हो जाता है और कैरी करने में भी बहुत ही ईजी है, हल्का भी है काफ़ी। तो चलिए इसको मैं खोल के बता देती हूँ आपको। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे खोल दिया। इसका हाइट आप देख सकते हो और भी इसका हाइट बढ़ता है। और इससे पहले मैं आपको फीचर्स बता देती हूँ। देखिए यहाँ पे इस हैंडल से आप इसे ऊपर नीचे कर सकते हो। यहाँ पे आपका कैमरा लगेगा या स्मार्टफोन जो भी आप लगाना चाहते हो तो यहाँ पे लगेगा, आप देख सकते हो यहाँ पे। और ये ऐसे ऊपर नीचे आप सेट कर सकते हो कैमरा लगा के। और ये आपको हाइड्रोलिक मूव भी देता है, अगर आपको वीडियो क्वालिटी से बहुत बेटर होती है। देखिए स्मूथ हाइड्रोलिक मूव देता है आपको ये। तो चलिए इसका हाइट में बढ़ा के दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ पे ये हम लूज़ कर देंगे और ये जो दिया हुआ है इसे हम इस तरह से घुमाएंगे। आप सिर्फ इसकी हाइट को नोटिस कीजिए। सी अब ये तो आपको दिख भी नहीं रहा होगा, इतना बड़ा हो गया ये। सी मैं दिखाती हूँ आपको, देखिए कितना बड़ा हो गया है। अब मुझे देखना है तो मुझे ऐसे देखना पड़ रहा है इसको। चलिए नीचे ले लेते हैं हाइट, अपने हाइट के जितना। सो ये बैक टू नॉर्मल आ गया। फिर से इसको टाइट कर देंगे। तो ये ओवरऑल बहुत ही अच्छा ट्राइपॉड है, मुझे बहुत पसंद आया है। इससे वीडियो क्वालिटी बहुत अच्छी हो सकती है और ये जिन्हें फ़ोटोग्राफी का शौक़ है वो इसे परचेज़ कर सकते हैं। जो यूट्यूबर्स हैं वो इसे परचेज़ कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया बिल्ड क्वालिटी है इसकी। तो उम्मीद है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और सब्सक्राइब के बाजू में बेल आइकन है उसको भी प्लीज़ प्रेस करें ताकि सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगे। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।